दिस इज़ माय न्यू वीडियो एंड आज हम खोलने आ रहे हैं पोकेमॉन स्वॉर्ड एंड शील्ड लॉस्ट ओरिजिन। मैंने फ्लिपकार्ट से मंगाया था लॉस्ट ओरिजिन का डब्बा और ये आ चुका है आज। एंड आज हम इसे अनबॉक्सिंग करेंगे। ये डिब्बा इसे निकाल लेते हैं पहले गाइस। फिर ये ऐसे आया है गाइस ये बॉक्स। फिर हम इसे खोलेंगे, खोल के वाओ गाइस ये कितना अच्छे लग रहे हैं गाइस। मेरे को यकीन नहीं हो रहा है इतने सारे आए हैं। एंड चलिए हम इसे पीछे रख देते हैं गाइस। ये कैसा बन चुका है। चलिए हम फर्स्ट पैक खोलते हैं। चलिए गाइस हम फर्स्ट बूस्टर पैक खोलते हैं। फट चुका है ये। एंड हम ऐसे एंड 1 2 3 4 पीछे गए। एंड अब हम इसे खोलते हैं। हमें मिला है शिवामी। ओके 40 गाइस मेरे को 40,000 स्टार मिल गया। 40,000 स्टार मिल गया। तो इनको 40,000 स्टार। देखिए गाइस मैं आपको जूम करके दिखा रहा हूँ। ये बिल्कुल ओरिजिनल कार्ड है। ये 40,000 स्टार। हमें मिला है लुकारियो VEX। ये कोई ज़्यादा खास कार्ड नहीं है। हमें ये मिला है हमें गाइस एंट्रिया मिल गया है। ये थोड़ा खास कार्ड नहीं है। गाइस वैसे बहुत सारे कार्ड है, क्या पता हमें शानदार कार्ड मिल जाए। एंड हम बढ़ते दूसरे कार्ड पे। ये है सिंगल स्ट्राइक उरिशिफू। ओ कैसे कैसे कार्ड है गाइस, मैं तो बोल भी नहीं पाता, पर अच्छा कार्ड है। मेरे को ज़्यादा अच्छा कार्ड लगा। ये मिला है हमें फ्लाइगॉन। एंड मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ ओरिफिशू। एंड हमें मिला है फ्लाइगॉन नाम का पोकेमॉन। एंड एक मिला है क्रैब। गाइस मेरे को ट्रेनर मिल चुका है। हमें एक गाइस हमें टाइल फ्रोजन मिल चुका है। एंड लास्ट कार्ड हमें फोकस करो। एंड गाइस हमें लास्ट कार्ड देखते हैं क्या है। हमें मिला ओरिजिनल पालकियो। गाइस हमें ओरिजिनल पालकियो मिल चुका है। गाइस इतना रेयर कार्ड। एंड हमने फर्स्ट बूस्टर पैक तो खोल दिया। चलिए गाइस हम दूसरा पैक खोलते हैं। तो हमने खोल दिया दूसरे पैक को गाइस। अरे थोड़ा फट चुका है, सॉरी। हम पहले कार्ड दे लेते हैं, उसमें कुछ ज़्यादा कार्ड लग रहे हैं। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 गाइस। वाह गाइस हमें 15 कार्ड मिले। एक गाइस हर पैक में 10 कार्ड होते हैं, पर मेरा तो जैकपॉट लग गया। चलो फटाफट ये 4 कार्ड पीछे। एंड गाइस हमें फर्स्ट कार्ड मिला है विस्पर एंड गारबॉल एंड मिसो। गाइस हमें वापस ओरिगन पालकिया V-स्टार मिल गया। गाइस इतना रेयर कार्ड होता है पालकिया। हमें मिला है आर्ग्योन एंड सिंगल स्ट्राइक उरिशिकू V मिल चुका है। एंड हमें मिला है मिफिसू। चलो गाइस हम दूसरे पोकेमॉन कार्ड पे चलते हैं। हमें मिला है एक, ये तो बहुत बेकार सा कार्ड है, इसका नाम नहीं बताऊंगा। गाइस हमें म्यूटो V-स्टार मिल गया। गाइस आप देख सकते हैं हमें म्यूटो V-स्टार। एंड हमें मिला है वाओ गाइस हमें आर्कियस V-स्टार गॉड ऑफ अ पोकेमॉन मिल चुका है हमें। वाओ आई
आज की वीडियो यहीं पे एंड होती है। चलो गाइस, आज की वीडियो यहीं पे एंड होती है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। बाय बाय।